السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عساكم بخير طيبين. اليوم وصفتنا حمص مع دجاج من لاهور الوصفة دي، فقلنا نشاركها معاكم. आज की हमारी रेसिपी है लाहौरी मुर्ग चने, तो इसकी रेसिपी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। نبدأ نقول بسم الله. هذه البهارات الأساسية، ये हमारे मसाले हैं। أول شيء ناخد الحمص المنقوع من الليل ببيكنج सोडा نسلقه حتى يصير नाइम। ये हमारे चने हैं जो रात भर भीगे हुए थे मीठे सोडे में। इसमें हम थोड़ा नमक डाल के अच्छी तरह उबाल लेंगे। نحط شوية ملح ونسلق. ناخد قرفة وقرفة النجمة وهيل أسود وقرنفل ونطحنهم على شكل بودرة। दालचीनी, लौंग और बादाने खताई और बड़ी इलायची लेंगे और इनका पाउडर बना लेंगे। लहसुन को हम भिगो देंगे 2 गिलास पानी में, और फिर इसका पानी निकाल के तो लहसुन, अदरक और हरी मिर्चों के साथ इनको आपने पीस के एक साइड पे रख लेना है। ننقع الثوم أول شيء في الموية في كاستين موية، وبعدين نطحنه مع فلفل أخضر والثوم والزنجبيل ونحطه على الجنب. ناخد قدر نحط عليه السمن مقداره كيف ناخد، يعني إذا عندك كيلو حمص فتاخدوا نص كيلو سمن। जो घी है वो हमने चनों के हिसाब से लेना है। अगर आपके चने 1 किलो हैं तो आपने आधा किलो घी लेना है। घी को अच्छी तरह गर्म करना है, फिर उसमें हमने प्याज सुरख करने हैं। गोल्डन कलर हो जाएगा तो उसमें हम लहसुन अदरक का वो जो पेस्ट बनाया था वो डालेंगे। نحمي السمن وبعدين نحط عليه البصل ونستنى حتى يصير لونه ذهبي. بعد ما يتحمر البصل فنضيف عليه معجون الثوم والزنجبيل اللي طحناه، وبرضو نطبخه كده من 3 ل4 دقائق حتى تنشف الموية। इसको हम पकाएंगे जब तक कि इसका पानी खुश्क हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे 1 टीस्पून हल्दी। दحين نحط عليه ملعقة صغيرة من الكركم ونحركه अच्छी तरह मिक्स करना है और इसको ढक दें। नगत्ती। नरुश عليه रशत मोया शोया, थोड़ा सा इसमें हम पानी का छींटा मारेंगे। ونغطيه ونتركه لدقيقتين और ढक के 2 मिनट और पकाएंगे इसको। अब इसमें ऐड करेंगे चिकन। दحين नضيف عليه दजाज। अना अखद किलो दजाज, मैंने 1 किलो चिकन लिया है। और इस चिकन को हम थोड़ा सा भूनेंगे। نسبك الدجاج لما نتسبك تمام فنرش عليه الفلفل الأحمر المطحون। अब इसमें हम डालेंगे सुरख मिर्चें और डालेंगे क्रश्ड मिर्च और इसको दोबारा से भूनेंगे। نسبكه مرة ثانية। بعد دقيقة دحين نضيف في الحمص المسلوق। अब इसमें हम चने ऐड करेंगे حتى يتجانس مع الدجاج، ونضيف فيه بهارات الباقية، هي عبارة عن كزبرة ناشفة وفلفل أسود والبهارات اللي طحناها। अब इसमें हमने मसाले डाले हैं अपने, जो कि सूखा धनिया, काली मिर्च और वो 4 मसाले थे जो हमने पीसे थे, और 5 मिनट दम में रखेंगे। अब इसमें हम हरी मिर्च और अदरक डालेंगे। خليناه 5 دقايق وبعدين حطينا عليه الفلفل
والزنجبيل، وكده صار الإدام جاهز. لاهوري حمص مع دجاج اتجهز، ودحين نحط في صحن التقديم ونقدم. نقدمه مع بيض مسلوق ونان. مرة ما شاء الله لذيذ. انتوا كمان جربوه. فإن شاء الله عجبتكم الوصفة। उम्मीद है आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई होगी, जो कि बहुत ही मज़े के बने थे। लाहौरी चिकन चने आप ज़रूर ट्राई करें और इसको बॉयल अंडों के साथ और नान के साथ नोश फरमाएं। और मुझे दीजिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। قدموه مع بيض مسلوق ونان، واستأذن، وإن شاء الله نتقابل في فيديو القادم مع وصفة جديدة. في وداعة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.